नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल में। मेरा नाम है राजलक्ष्मी और मेरे चैनल का नाम है सिंपल लाइफ एट विलेज। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे फैमिली का हिस्सा बनिए जल्दी से जल्दी। तो यहाँ देखिए, सुबह का टाइम हो रहा था, बच्चे स्कूल चले गए थे, उन लोग का ब्रेकफास्ट बन गया था। तो वही मैं चूल्हा पोंछ रही हूँ और जो रात में बर्तन मैंने धो के रखे थे उसमें नीचे थोड़ा पानी आ जाता है, तो उस बर्तन को मैं अलग कर रही हूँ और जो गंदे बर्तन हो गए थे उसको मैं क्लीन करूँगी बाद में। और ये देखिए, मैं रूम में आ गई थी, बच्चों ने क्या हालत बना के रखा है देखिए रूम को। तो इसको मैं ठीक करूँगी। और ये देखिए, रूम में से मैं जा रही हूँ। रूम क्लीन हो गया था, उसके बाद मैं जा रही थी। उसके बाद जाऊँगी मैं किचन में ही, रूम में से निकल के किचन में ही जाना होता है, दूसरा कहाँ जाएंगे। ये देखिए, किचन भी क्लीन हो गया था। नीचे मैंने पोंछा वगैरह सब कुछ लगा दिया था। मैं डेली सुबह में ही पोंछा लगा देती हूँ स्कूल जाने से पहले ही, पर आज थोड़ा सा लेट हो गया था क्योंकि लाइट नहीं। तो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ रूम में। हमेशा मैं यही बोलती हूँ आ गई हूँ, पर जाऊँ कहाँ, यही तो रूम है, यही रहना है। ये देखिए, ये मैं साड़ी पहनूँगी और ये देखिए सारा रूम मेंढक हो गया है देखिए। और फिर से मैं आ गई थी किचन में। तो मैं सब्ज़ी बना रही थी कटहल आलू का दम। तो उसको मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत शेयर कर दूँ आपके साथ। तो देखिए, यहाँ कढ़ाई मैंने गर्म कर लिया है और इसमें तेल डाली हूँ और फ़ोरन में जीरा है और तेज़पत्ता है, सूखी लाल मिर्च है। उसके बाद मैं इसमें प्याज ऐड कर दी हूँ। प्याज को ना ब्राउन होने तक भूनूंगी। देखिए, प्याज मेरा ब्राउन हो गया है और यहाँ पे मैं डालूंगी पीसा हुआ मसाला। वो मसाला जो है ना, मैंने सिलबट्टे पे पीसा था। तो जीरा है, धनिया है, मिर्चा नहीं है, मिर्चा का पाउडर मैंने डाला है इसमें, और हल्दी का पाउडर डाला है, लहसुन अदरक का पेस्ट है। ये सब को एक ही में मैंने डाल दिया था, मिला कर रखी थी, उसी को मैं डाल रही हूँ। बिल्कुल देखिए कितना कम तेल में मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, तेल ज़्यादा नहीं डाली हूँ। तो यहीं पे मैं डाल दूँगी नमक साथ ही साथ। ये तो आप लोग देखते ही हैं कि मैं हमेशा मसाले के साथ ही नमक डालती हूँ। तो स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालकर 1 मिनट तक भूनूंगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी। ये देखिए, मैं पानी डाल रही हूँ थोड़ा सा। पानी डालने से तो तेल ऊपर आ ही जाता है, क्योंकि बहुत कम तेल है इसमें। वो तो सब्ज़ी में लगेगा ही नहीं कि तेल है, लेकिन इस ट्रिक से तेल जो है ना ऊपर आ जाता है। तो देखिए, इसको मैं बॉयल आने दूँगी और देखिए कितना अच्छा तेल दिखाई देने लगा है। बिल्कुल तेल था नहीं, लेकिन देखिए। और यहीं पे मैं ऐड करूँगी ये कसूरी मेथी, जिसको मैंने तवे पे रोस्ट कर लिया था और उसको हाथ से मसल के मैं इसमें डाल रही हूँ। इसका खुशबू बहुत ही अच्छा आता है सब्ज़ी में, तो मैं इसको ऐड कर रही हूँ। मुझे बहुत पसंद है ये। देखिए सब्ज़ी का मसाला कितना अच्छा लग रहा है। और यहीं पे जो उबला हुआ कटहल है उसको मैं ऐड कर दूँगी। देखिए, इसमें कटहल के जो बीज है ना वो काफ़ी टेस्टी लगते हैं। आजकल बीज हो गया है कटहल में और काफ़ी अच्छा लगता है। सिर्फ बीज का भी सब्ज़ी बनता है। अगर मुझे मिलेगा तो मैं किसी न किसी दिन शेयर ज़रूर करूँगी। और यहीं पे उबले हुए आलू थे, 4-5 थे। तो मैं थोड़ा ज़्यादा ही क्वांटिटी में सब्ज़ी बना रही हूँ, ताकि रात में नहीं बनाना पड़े, इसी से हम लोगों का काम चल जाए। स्पाइसी सब्ज़ी थोड़ा ज़्यादा ही बनाना चाहिए। और यहीं पे मैं डाल रही हूँ पानी, जब मसाला भून गया था उसके बाद। और इसको मैं ढक कर रख दूँगी 10 मिनट के लिए। हाई फ्लेम पे रखूँगी, थोड़ा पानी ज़्यादा ही डल गया है। और बीच में मैं 1 बार 2 बार चलाते रहूँगी इसको। और देखिए, बीच में मैंने चलाया था 1-2 बार। और देखिए, सब्ज़ी मेरा बन के रेडी हो गया है। इतना ही इसमें मुझे ग्रेवी चाहिए। तो यहाँ मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। देखिए, धनिया पत्ता मैं सारे सब्जियों में नहीं यूज़ करती हूँ,
क्योंकि सारे सब्जियों में धनिया के पत्ता का फ्लेवर अच्छा नहीं आता है, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ मैं नहीं डाल रही हूँ। स्पाइसी सब्ज़ी में तो ज़्यादातर धनिया डालना ही नहीं चाहिए, क्योंकि टेस्ट ख़राब हो जाता है, और टमाटर भी नहीं डालना चाहिए। तो ये देखिए सब्ज़ी बन गया था और मैं फिर से आधे घंटे बाद आ गई हूँ। यहाँ बनाऊँगी दाल और चावल। तो चावल के लिए मैंने पानी चढ़ा दिया है, और दाल जो है ना, दाल मैं अभी बना नहीं रही हूँ। ये कल का दाल है। कल मैं दाल फ्राई बनाने वाली थी, लेकिन सबने कहा कि मुझे भूख नहीं है, तो मैंने छोड़ दिया था। इस दाल को फ्रीज में रखा था, इसलिए उसको गर्म कर रही हूँ। थोड़ा थिक हो गया है फ्रीज में रखने की वजह से, तो मैं उसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। उसके बाद इसको मैं गर्म कर लूँगी। तब तक देखिए मुझे प्यास लग गई थी, तो मैं पानी डाल रही हूँ पीने के लिए गिलास में। पानी इतना ठंडा था कि उसमें मुझे नॉर्मल पानी थोड़ा सा मिलाना पड़ा। उतना चिल्ड वाटर नहीं पीना चाहिए। अब देखिए पानी गर्म हो गया है, मैं इसमें चावल डाल दूँगी। उधर मेरा दाल होगा और इधर मेरा चावल बनता रहेगा। चावल को जानते हैं ना, ये पतीले में हम लोग चावल ज़्यादातर बनाते हैं। प्रेशर कुकर का चावल कोई पसंद नहीं करता, वो थोड़ा चिपचिपा सा होता है, स्टार्च नहीं निकलता है, और इससे काफ़ी अच्छा चावल बनता है और टेस्टी भी होता है, हेल्दी भी होता है। तो यहाँ देखिए दाल में छौंका लगाने के लिए मैं प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता काट लूँगी। जब एक दिन पहले का कोई दाल हो ना, तो उसमें अच्छा सा आप तड़का लगा दीजिए, प्याज, मिर्चा वगैरह का, लहसुन भी डाल सकते हैं, तो बहुत ही टेस्टी हो जाता है। और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि एक दिन पहले का ये बासी दाल है। लेकिन दाल ऐसा चीज़ है ना कि फेंकने में बहुत ही माया आती है, फेंकने का मन नहीं करता है। या तो मैं बचता है तो आटे में गूँथ कर उसका पराठा वगैरह बना देती हूँ, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा ही क्वांटिटी में था, इतने का मैं पराठा नहीं बना पाती। तो चना का दाल था ये, इसलिए इसमें मुझे तड़का लगाना ज़रूरी है। तो देखिए दाल भी उबल गया था, और इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। इसमें डालूँगी मैं ज़ीरा। इसमें भी आप तेज़पत्ता डाल सकते हैं, लेकिन मैंने तेज़पत्ता नहीं डाला है, सिर्फ ज़ीरा डाल रही हूँ। और ज़ीरा के बाद मैं साथ ही साथ प्याज, हरी मिर्च डाल दूँगी, दोनों को साथ ही साथ डालूँगी, और इसको मैं भूनूँगी। जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तब मैं तड़का लगाऊंगी। तो यहाँ देखिए चावल हो गया था मेरा, इसका मैं माड़ निकाल लेती हूँ। माड़ को बहुत सावधानी से निकालना पड़ता है। कभी कभी क्या होता है ना, हाथ पैर जल जाते हैं। कई बार मेरा जल गया है, हाथ से छूट जाता है या गिर जाता है, पर यहाँ कोई ऐसा जगह नहीं है जहाँ ले जाकर मैं ऐसे कर पाऊँ। और फिर चावल को मैंने सिम फ्लेम पे रख दिया है, मतलब आँच काफ़ी सिम है, क्योंकि जानते हैं इसमें पानी बचा रहता है ना, वो पानी जो होता है ना ख़त्म हो जाता है, और कोई कसर रह गया हो चावल में तो वो भी पक जाता है। तो ये ट्रिक आप लोग अपनाइएगा। मैं देखती हूँ बहुत लोग चावल बना के नीचे उतार देते हैं, लेकिन आप लोग थोड़ा सा सिम फ्लेम पे कम से कम 2 मिनट के लिए ज़रूर रख दीजिएगा, चावल आपका खिला खिला बनेगा। तो यहाँ देखिए ये प्याज मिर्चा वगैरह भून गया है, तो मैं कढ़ाई में उसको नहीं छौंक रही हूँ, उसी को मैं कुकर में डाल दे रही हूँ, क्योंकि कढ़ाई में मुझे पापड़ छानने हैं, तो फिर से धोना पड़ता, काफ़ी गर्म था। और यहाँ जो धनिया पत्ता है ना, ये धो कर मैं काटी थी, लेकिन वो टेबल पे जो मैं काटी थी ना, तो फिर से मैं इसको थोड़ा सा धो रही हूँ, धो कर ही इसे मिलाऊंगी मैं। देखिए मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो ये रात का टाइम है। देखिए कुत्ते भौंक रहे हैं, इग्नोर कीजिएगा। क्या करें, गांव में रहते हैं तो थोड़ी बहुत आवाज़ें तो आती रहती है ना, दिन में चैन है नहीं रात में चैन है। दिन में भी बैकग्राउंड से बहुत सारी आवाज़ें आती है, और रात में भी कुत्ते भौंकने लगते हैं। क्या करें, ये तो अपने बस की बात नहीं है। तो यहाँ देखिए मैं पापड़ भी छान लूँगी। मेरे बच्चे को, मेरे हस्बैंड को, मुझे पापड़ बहुत पसंद है, और कुछ मैं फ्राइड नहीं खाती हूँ, ऑयली चीज़ें नहीं पसंद करती हूँ उतना, लेकिन पापड़ मुझे बहुत ही पसंद है। तो ये मैं पापड़ तल के रख ले रही हूँ, और उसके बाद मैं बच्चों को खाना दे दूँगी। तो फ्रेंड्स
खाना भी रेडी हो गया है, आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। मेरे हस्बैंड अभी नहीं आएंगे तो मैं उनके लिए पैक करके भेजूँगी, वो दुकान पर ही खा लेंगे, समय नहीं है। तो चलिए मिलते हैं बाद में। तो यहाँ देखिए मैंने हस्बैंड के लिए खाना लगा दिया था, मैंने कॉल किया था तो बोले कि मैं आ रहा हूँ। तो देखिए खाना लग चुका था। तो फ्रेंड्स आ गई हूँ छत पे और मैं खाऊंगी जामुन। ये देखिए काला काला जामुन है, इसको मैंने धो के साफ़ कर लिया है और बैठकर मैं खाऊंगी, यहाँ एंजॉय करूंगी। तो चलिए दिखाते हैं जामुन का पेड़ जो मेरे बगल में है, अपना ही है, तो भी आप लोग देख लीजिए। बहुत ख़त्म हो गया है। इसको देखने में इतना अच्छा लग रहा है ना कि क्या बताऊँ, मन करता था कि देखते रहूँ। 2-4 दिन पहले काफ़ी था इस पे, अभी बिल्कुल ही ख़त्म है, नहीं के बराबर रह गया है। और ये देखिए बहुत पुराना कुआं है, डर लगता है, इसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े भी रहते हैं, बच्चे जाते हैं तो बहुत डर लगता है। और ये देखिए मेरा द्वार है, यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह लगा हुआ है, तो सोचा कि आपको दिखा दूँ। काफ़ी अच्छा लगता है शाम को छत पे आओ और ये सब देखो तो आँखों को सुकून मिलता है। तो आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा। और यहीं पे मैं वीडियो को एंड कर रही हूँ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। और देखिए मेरे गैया है यहाँ। बाय बाय, टेक केयर।